गाइस, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। तो ये हमारा सेकंड ब्लॉग है। तो आज हम इस ब्लॉग में बात करने वाले हैं मेरे जो हमारी बाइक है पल्सर, उसकी हम सर्विस कराने जा रहे हैं यहाँ सर्विस शोरूम पर, बजाज शोरूम है। तो वहाँ पर हम जाएंगे, कैसी सर्विस होती है सब दिखाएंगे आपको। मेरे भाई से मिलाऊंगा आपको मैं। तो इस वीडियो पर लाइक हम रखते हैं, ज़्यादा लाइक हम नहीं रखेंगे अपन, बस 50 लाइक हम रखेंगे, इससे ज़्यादा नहीं रखेंगे। और तो चलते हैं, वो आने वाला है, मैंने अभी कॉल किया था तो वो बोल रहा था आधे घंटे में पहुंच जाऊँगा। तो गाइस चलते हैं वहाँ पर, कैसी सर्विस होगी दिखाएंगे आपको, सब कुछ एक्सप्लेन करेंगे। तो लेट्स गो। गाइस हम आ चुके हैं, तो हमारा भाई आ चुका है बाइक लेके, तो हम जा रहे हैं इसको लेने। तो चलो लेट्स गो। तो भाषण उन्होंने तो यहाँ पे बोला था, यहाँ पे मुझे दिख नहीं रहे, तो मैं थोड़ा और आगे जाता हूँ। तो भाई अपना भाई आ चुका है, देखो। तो भाई से अपनी गाड़ी आ चुकी है, चलो गाड़ी पे बैठते हैं और निकलते हैं अपने रूट पर। चलो गाड़ी आ गई, अब तो पैसा ही पैसा होगा, पैसा ही पैसा होगा। गाइस हम फाइनली अपने रूम पर आ चुके हैं। तो गाइस ये है मोबाइल रखने का स्टैंड, इसमें मोबाइल रखते हैं। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। 1 hour later। तो दोस्तों हम अपनी बाइक की सर्विस कराने जा रहे हैं बजाज शोरूम में, तब तक आप एंजॉय कीजिए। हम तोड़ गए जब तुम झुके, तब से तुम नजर में आ रुके। हम तो हो गए समा धीरे धीरे थालमा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए समा धीरे धीरे थालमा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो उड़ गए उड़ गए उड़ गए। हम शोरूम पे पहुंच चुके हैं, यहाँ पर पहुंचते हैं किसी से, सर्विस वहाँ पर होगी तो मिलते हैं थोड़ी देर में। Welcome to Bajaj Pulsar. Your bike is powerful machine. Please drive carefully. तो गाइस हम बाइक की सर्विस हो रही है, तो मिलते हैं 1 घंटे बाद। 1 hour later। एक दिन ऐसा आना है जूते के कलर से मैच करके ना मैंने गाड़ियां बदलनी है। फाइनली हमारी गाड़ी की सर्विस हो चुकी है, तो हम देखते हैं गाड़ी कैसी दिखती है। चलो खड़े होते हैं। तो आज गाड़ी तो ठीक ठाक है, चलो चलते हैं घर पे और एंजॉय करते हैं। भाई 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 क्या भाई भाई क्या
तो हम अभी खाने का टाइम हो गया। देखो ये खाना लग चुका है, हम खाना है बस। तो दोस्तों ये कुछ पिक्चर्स है जो हमने आज क्लिक की थी। तो आपको ये ब्लॉग कैसा लगा तो वीडियो को लाइक करना, लाइक है 60 लाइक है तो पूरा करा दो। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग। दोस्तों ये मेरा दोस्त है, उस दिन आया था, वो अभी पढ़ाई कर रहा है। देखो ये भी उस दिन आया था ब्लॉग में, दोनों पढ़ाई कर रहे थे। देखो कितने ध्यान से, शायद यही IAS में शायद यही बनेंगे भविष्य में। खा चला और बढ़ता